मेरी या रब तमन्ना है, मुझे जन्नत में आना है। तले अर्शे बरीक खूबसूरत घर बसाना है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को हमसाया बनाना है। सहाबा और शहीदों को गले से जान लगाना है। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। कि मेरी रूह सदियों से फ़कत जन्नत की प्यासी है।